इस वक्त हम दिल्ली एयरपोर्ट पर मौजूद हैं और यहाँ पर यूक्रेन के सूमी शहर में जो भारतीय छात्र फंसे हुए थे, करीब 700 छात्र सूमी में फंसे हुए थे। अब उनके वतन वापसी का सिलसिला जो है वो शुरू हो गया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, ये वो छात्र हैं जो अभी एयर इंडिया की फ्लाइट से दिल्ली एयरपोर्ट पर आए हैं। हम इनसे बात करेंगे। मैम, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई कि आप सकुशल अपने देश, अपने वतन वापस आ गई हैं। लेकिन क्या आप हमारे दर्शकों को रूबरू करा सकती हैं उस हालात से कि आपने वहां पर क्या देखा? वहाँ पे सिचुएशन काफ़ी टेंस थी, बम्बार्डिंग होती थी, लेकिन यहाँ पे आके काफ़ी अच्छा लग रहा है। वहाँ पे जब आप वहाँ पे बंकर्स में थी, आपने एक सूमी में जो भारतीय छात्र फंसे हुए थे, वहाँ पर एक वीडियो भी काफ़ी वायरल हुआ था जिसमें वो इंडियन गवर्नमेंट से अपील भी कर रहे हैं कि उन्हें जल्द से जल्द बाहर निकाला जाए। तो इसके अलावा आप कैसे थे हालात वहाँ के? वहाँ पे क्योंकि हम सबसे लास्ट हैं आने वाले, सूमी पहले खारकिव सब आ चुके हैं, तो काफ़ी टेंस थी। पहले तो सूमी सेफ था, लेकिन बाद में सूमी में भी बम्बार्डिंग और काफ़ी एयर स्ट्राइक्स होने लगी। तो वही जैसे ही सायरन्स होते तो हमें बंकर्स में भागना होता था, तो यही सब चलता रहा। दिन में 2-3 बार सायरन्स की आवाज़ आती थी, लेकिन अभी हम यहाँ आके काफ़ी खुश हैं, थैंक्स टू गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। मैम, आपसे जानना चाहेंगे कि जब आप वहाँ पर थीं सूमी में, और सूमी एक ऐसा शहर है जो खारकिव और कीव के बीचों बीच बसा हुआ शहर है, और कीव और खारकिव दोनों जगह पे काफ़ी इंटेंस फाइटिंग हो रही थी, तो वहाँ पर आपने क्या देखा था, क्या महसूस कर रही थी? जी, वहाँ पर हमें अक्सर शेलिंग के बम्बार्डिंग के साउंड सुनाई देते थे। वहाँ पर पावर कट हो गया था तो बिजली पानी की दिक्कत रही थी, बट हमारे जो एम्बेसी ऑफिशियल्स थे, दे मेड श्योर कि बच्चों को पानी वगैरह या फूड सप्लाई देते रहे। जो नॉर्मल सिविलियन लाइफ थी, इट वाज मिजरेबल, बट सब मैनेज हो गया एंड लास्ट में इवैक्यूएशन हो गया, इसलिए अच्छा लग रहा है। किस तरीके की परेशानी आ रही थी आप लोगों को, क्योंकि आपने सबसे ज्यादा वक्त आप लोगों ने गुजारा वहां पर, करीब जब से लड़ाई शुरू हुई 24 फरवरी से लेकर के अब तक आपने सबसे ज्यादा वहां पर वक्त गुजारा, तो क्या क्या दिक्कतें आ रही थी? सबसे बड़ी बात तो कि पैनिक था, बच्चे डरे हुए थे क्योंकि बम्बार्डिंग के साउंड आ जाया करते थे अक्सर, कभी अलर्ट्स आया करते थे तो बंकर्स में जाना पड़ता था। एक टाइम ऐसा आ गया था कि फूड सप्लाईज में दिक्कत थी कि मार्केट्स वगैरह बंद रहने लगे थे, तो सीजन्स के अकॉर्डिंग उस हिसाब से सप्लाई करा करते थे। एंड पानी की दिक्कत हो गई थी लास्ट में, एंड लाइट की भी हो गई थी, तो वही की जो डेली लाइफ थी वो काफी इफेक्ट हो गई थी बच्चों की। इन सब से ऐसी सिचुएशन में माँ बाप को कैसे आप शांत रखती थी, क्योंकि अभी एक खबर भी आई थी कि एक भारतीय छात्र जो है वो नवीन शेखरप्पा, उनकी भी मौत हो चुकी है इस युद्ध में। तो ऐसे में आप अपने घर वालों को कैसे शांत रखने में कामयाब हो रही थी, क्योंकि सबसे ज्यादा पैनिक वो? घर वालों को से बात होती थी तो उन्हें देना पड़ता था, उनसे बात करनी पड़ती थी कि नहीं सब ठीक है, सब ठीक हो जाएगा, आप हिम्मत रखिए और टेंशन मत लीजिए। वही अपनी तरफ से हम बेस्ट ट्राई करते थे कि घर वाले टेंशन ना लें, बस यही बातों से करते थे हम कोशिश कहने की उनसे। भारत सरकार की तरफ से काफी लाख कोशिश की गई, उसके बाद आप लोग यहाँ पर आई, किस तरीके से थैंक यू बोलना चाहेंगे, धन्यवाद देना? मैं कहना चाहूँगी हमारा इवैक्यूएशन बहुत ही परफेक्टली और वेल कोऑर्डिनेटेड था। हमें सीधा हॉस्टल यानी कि हमारे घर से उठाया गया एंड बिल्कुल पोलैंड पे लाया गया, हमें कोई दिक्कत नहीं हुई रास्ते में। तो सरकार ने इवैक्यूएशन बहुत अच्छे से कैरी किया था, तो हम उस चीज़ से काफ़ी रिलीफ हैं हमें। तो ये वो छात्र थे जो अभी अपने वतन को वापस आए हैं, वापस लौटे हैं अपने वतन को। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि जो छात्र आए हैं अपने परिजनों से मिल रहे हैं, इनकी आंखों में आंसू हैं, और लेकिन राहत की बात है इनके लिए कि ये अब सकुशल जो है वो अपने क्षेत्र, अपने देश जो है वो वापस आ चुके हैं। जो परिजन हैं वो इनसे लगातार मिलने की कोशिश कर रहे हैं, और आपको ये बता दें कि जिस जगह पे ये फंसे हुए थे यूक्रेन के सूमी शहर में, वो बिल्कुल कीव और खारकिव के बिल्कुल बीचों बीच बसा हुआ शहर था, और कीव और खारकिव दोनों जगह पे काफी ज्यादा बमबारी देखने को मिली थी। लेकिन राहत की बात यह है कि अब ये जो बच्चे हैं वो वापस अपने देश सकुशल अपने वतन वापस को लौट आए हैं। कैमरा पर्सन अरविंद कुमार के साथ अहमद बिलाल, एबीपी न्यूज, दिल्ली एयरपोर्ट।